नैनीताल तो सबने सुना है, लेकिन कसार देवी के बारे में थोड़ा कम लोग जानते हैं। नैनीताल से सिर्फ 70 किलोमीटर दूर अल्मोड़ा के पास एक छोटा और सुंदर सा हिल स्टेशन है कसार देवी। इस जगह की एक खास बात है कि पूरी दुनिया में सिर्फ 3 ऐसी जगह हैं जो वैन एलन बेल्ट के इन्फ्लुएंस में आती हैं। माचू पिच्चू पेरू में, इंग्लैंड में स्टोनहेंज और कसार देवी भारत में, जिसकी वजह से इस जगह पे पावरफुल जियोमैग्नेटिक फील्ड और कॉस्मिक एनर्जी है और मेडिटेशन के लिए ये एक बहुत ही अच्छी जगह है। 1890s में स्वामी विवेकानंद जी भी यहाँ आए थे और उन्होंने यहाँ मेडिटेट किया था। यहाँ एक बहुत ही स्पेशल मंदिर है कसार देवी मंदिर, जहाँ बैठकर आप वो पीस और पॉजिटिव एनर्जी फील कर पाओगे। यहाँ से बहुत ही मैजिकल सनसेट और सनराइज भी देख सकते हो। अब यहाँ